सम्बलपुर टीवी के आपण मनको स्वागत। मानेसर छक रे आज रातिर 9:30 बजे सदर पुलिस चढ़ऊ करी गुटे बेलोरे गाड़ी रे जाउथिबार 405 बोतल कफ सिरप के पुलिस जबत करिछि। तार संगे 2 जन अभियुक्तों को पुलिस गिरफ्त करिछि। मुख्य अभियुक्त पप्पू नायक घटना जगह फेरार मारिछि। गिरफ्त 2 जन अभियुक्त माने हेले विष्णु मंदिर पड़ार महेंद्र मल्लिक और महताब नगर सोनी सिंद्रिया बोलिक जना पड़ी। इमक ठानु निशा टैबलेट और गोटे मोबाइल भी जबत करुच्ची पुलिस। ये घटना के लेकर सदर पुलिस अधिका तदंत चलैथिबा आईएससी सूचना दी।